यदि आपको या आपके बच्चों को हमेशा सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम बनी रहती है तो होम्योपैथिक में एक बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है एलियम सीपर 200 पोटेंसी में। इसकी पिक्चर्स आप स्क्रीन में देख सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। अगर आपके बच्चे को या आपको आँखों से भी आंसू आ रहे हैं, नाक से भी पानी आ रहा है और बहुत ज़्यादा सर दर्द भी हो रहा है तो एलियम सीपर 200 पोटेंसी में दिन में 3 बार 4 ड्रॉप डायरेक्ट टंग पे ले लीजिए। और अगर बच्चे को प्रॉब्लम है तो उन्हें 2 ड्रॉप डायरेक्ट टंग पर दे दीजिए। तो ये सर्दी ज़ुकाम को 2 से 3 दिन में ही ठीक कर देगा।